चलिए जानते हैं इन दो पायलट्स ने कैसे पानी के एक ग्लास की मदद से प्लेन को क्रैश होने से बचाया और इसमें मौजूद 81 लोगों की जान बचाई। बात है 7 सितंबर 2010 की, जब रशिया का एक प्लेन मॉस्को की तरफ जा रहा था जिसमें 81 लोग सफर कर रहे थे। सब कुछ एकदम ठीक चल रहा था और जमीन पर चारों तरफ बर्फ ही बर्फ थी। लेकिन अचानक जहाज के इलेक्ट्रॉनिक्स में कोई प्रॉब्लम आने की वजह से जहाज की लाइट्स बंद हो जाती है। जहाज का रेडियो और नेविगेशन सिस्टम भी काम करना बंद कर देता है। अब जहाज में केवल 30 मिनट तक उड़ने का फ्यूल बचा हुआ था और पायलट्स ने जहाज को किसी जंगल में लैंड कराने की सोची। इस बेकाबू जहाज को लैंड कराने के लिए जरूरी था जहाज को सही एंगल से मोड़कर जमीन पर लाना। लेकिन जो सिस्टम जहाज का एंगल और झुकाव बताता है उसने भी काम करना बंद कर दिया था। यहाँ पर पायलट्स ने अपना दिमाग लगाया और पानी से भरा एक गिलास जहाज के कंट्रोल पैनल के ऊपर रख दिया। अब जहाज को मोड़ते समय जहाज का एंगल और झुकाव गिलास में रखे पानी के हिलने से पता चल रहा था। इस अजीब तकनीक की मदद से पायलट्स ने आखिरकार जहाज को सेफली जमीन पर उतारा और इसमें मौजूद 81 लोगों की जान बचाई।